We are going to discuss today solution and series, first case, ordinary point. Earlier we have studied the differential equations of first order, second order with constant coefficients or variable coefficients. In that case, the solution which we had obtained were of type closed type or compact type. But sometimes such solution getting is not possible. In that case, we consider that the solution may be assumed as an infinite series. This method is known as solution in series method. Suppose we have a differential equation of second order as p naught x d2y by dx square plus p1x dy by dx plus p2xy equal to 0. Here p naught, p1 and p2 are the functions of x. In this case, we assume that solution is y equal to sigma ar x power r, which can be expanded as a naught plus a1x plus a2x square and so on. Here a0, a1 and a2 are constants. Before we discuss the method of solution, first we discuss some important definitions. Here we have taken a differential equation p0x d2y by dx square plus p1x dy by dx plus p2xy equal to 0. Now what is ordinary point? Suppose x equal to 0 koi point hai, aapne p0x mein x ki jagah 0 rakha, tab agar p0x ki value non-zero aa jaye, तो ऐसी सिचुएशन में x इक्वल टू जीरो को ऑर्डिनरी पॉइंट कहा जाएगा और इस केस में जो इक्वेशन है उसका सॉल्यूशन हम लेंगे y इक्वल टू सिग्मा ए आर एक्स पावर r सिंगुलर पॉइंट. अब अगर x की जगह जीरो पुट करने पर p नॉट की वैल्यू जीरो हो जाती है तो फिर ऐसा पॉइंट सिंगुलर पॉइंट कहलाएगा और इस केस में जो सॉल्यूशन होगा वो होगा y इक्वल टू सिग्मा ए आर एक्स पावर m प्लस r. This can be expanded as a naught x power m plus a1 x power m plus 1 plus a2 x power m plus 2 and so on. यहाँ m एक real number है और इसे index के नाम से जाना जाता है. Regular singular point. If x p1x upon p0x and x square p2x upon p0x both quantities are finite when x equal to 0, then such a point is known as regular singular point. Here one important thing is, if x equal to 0 is not regular, then it will be called an irregular singular point. Now we come to the method of solving the second order differential equation by the method of series solution. We discuss case 1 when x equal to 0 is an ordinary point. Later on we will discuss the cases of singular point also. So here we have taken an example 2 minus x square d2y by dx square plus 2x dy by dx minus 2y equal to 0. Clearly हम देख सकते हैं p naught x equal to 2 minus x square. तो जब यहाँ पर x को 0 put करेंगे तो p naught की value हो जाएगी 2, जो कि non-zero quantity है. इसलिए x equal to 0 कैसा point हो गया? Ordinary point हो गया. तो इसका solution, जैसा कि हमने पीछे बताया, इसका solution हो जाएगा y equal to sigma ar x power r. We differentiate second equation with respect to x and we get dy by dx equal to sigma ar into r x power r minus 1 and d2y by dx square equal to sigma ar into r minus 1 x power r minus 2. In dono ko humne equation third and fourth de diya. Ab second, third or fourth tino ko equation 1 mein substitute karenge aur thoda simplify karenge. 2 minus x square sigma ar into r minus 1 x power r minus 2 plus 2x sigma ar into r x power r minus 1 minus 2 sigma ar x power r equal to 0. 2 से multiply करेंगे, first term आएगी, minus x square से multiply करेंगे, second term आएगी, third term में x को अंदर multiply करेंगे और fourth term as it is substitute कर देंगे. इक्वेशन को सिंप्लीफाई करने पर फाइनली हमें मिल जाएगा सिग्मा 2r r माइनस 1 ar x पावर r माइनस 2 माइनस समेशन r माइनस 1 r माइनस 2 x पावर r इक्वल टू 0. इसे हमने इक्वेशन 5 दे दिया है. इक्वेशन 5 से जस्ट पहले आप ऊपर की दोनों इक्वेशंस को देखेंगे, बहुत ही इजीली सिंप्लीफाई करने से ये इक्वेशंस आ जाती हैं. तो अब ये जो इक्वेशन 5 है, इसमें हमारे पास x की दो तरह की पावर्स के टर्म्स हैं. फर्स्ट टर्म कंटेन्स x पावर r माइनस 2 एंड सेकेंड टर्म कंटेन्स x पावर r. हेयर x पावर r इज द हायर पावर, सो वी विल टेक द कोफिशियंट ऑफ x पावर r इक्वल टू 0. x पावर r माइनस 2 एंड x पावर r दो टर्म्स हैं.
आपको एक्स पावर आर के जो कोफिशियंट्स हैं उन्हें ज़ीरो लेना है। उसके लिए फर्स्ट वाले टर्म में आर की जगह आपको रिप्लेस करना चाहिए आर प्लस टू। तो उससे इक्वेशन बन जाएगी सिग्मा टू ए आर प्लस टू इंटू आर प्लस वन एक्स पावर आर माइनस सिग्मा ए आर आर माइनस वन आर माइनस टू एक्स पावर आर इक्वल टू ज़ीरो। हेयर वी कैन सी दैट इन द फर्स्ट टर्म वी हैव स्किप द वैल्यू ऑफ आर इक्वल टू ज़ीरो एंड आर इक्वल टू वन। मीन्स आर की जगह ज़ीरो और वन रखने पर जो टर्म्स आती हैं उनको हमने स्किप कर दिया है और हमने सीधा सेकेंड टर्म यानी कि आर इक्वल टू टू रखने पर जो मिलता उससे हमने स्टार्ट किया है। ऐसा करने से सीरीज़ के कन्वर्जेंस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये एक इनफाइनाइट सीरीज़ है और अगर इनफाइनाइट सीरीज़ के दो टर्म्स स्किप भी कर दिए जाएँ तो भी उसकी कन्वर्जेंस पर कोई असर नहीं पड़ता है। तो फाइनली हमारे पास ये इक्वेशन इस तरह से आ गई सिग्मा ए आर प्लस टू इंटू टू आर प्लस टू आर प्लस वन माइनस ए आर इंटू आर माइनस वन आर माइनस टू इंटू एक्स पावर आर इक्वल टू ज़ीरो। ऑन फर्दर सिंप्लीफिकेशन वी कैन गेट ए आर प्लस टू इक्वल टू आर माइनस वन आर माइनस टू अपॉन टू आर प्लस वन आर प्लस टू इंटू ए आर इक्वेशन सिक्स। दिस इज़ नोन एज रेकरेंस रिलेशन। रेकरेंस का क्या मीनिंग होता है? रेकरेंस मीन्स रिपीटेशन। तो आप देख सकते हैं कि जब आप यहाँ पर आर की जगह ज़ीरो पुट करेंगे और ए टू ए नॉट के टर्म्स में आएगा, ए टू को यूज़ करके हम ए थ्री निकाल सकते हैं, ए थ्री को यूज़ करके ए फोर निकाल सकते हैं। सो ऑल द फर्दर कोफिशियंट्स डिपेंड ऑन द प्रीवियस कोफिशियंट्स, यानी कि आगे के कोफिशियंट्स पिछले कोफिशियंट्स पर डिपेंड करते हैं, इसलिए इस रिलेशन को रेकरेंस रिलेशन कहा जाता है। नाउ इन इक्वेशन सिक्स वी विल पुट आर इक्वल टू ज़ीरो वन टू थ्री एंड सो ऑन एंड वी गेट, फर्स्ट ऑफ ऑल वी पुट आर इक्वल टू ज़ीरो एंड वी गेट ए टू। ए टू इज इक्वल टू टू अपॉन टू इंटू वन इंटू टू ए नॉट इक्वल टू ए नॉट अपॉन टू। इट कैन बी सिंप्लीफाइड फ्रॉम द प्रीवियस इक्वेशन। वैन यू पुट आर इक्वल टू वन यू गेट ए थ्री इक्वल टू ज़ीरो, वैन यू पुट आर इक्वल टू टू यू गेट ए फोर इक्वल टू ज़ीरो एंड फर्दर ऑल द कोफिशियंट्स विल बी ज़ीरो बिकॉज ए फोर डिपेंड्स ऑन ए थ्री, ए फाइव डिपेंड्स ऑन ए फोर। सो वैन ए थ्री इक्वल टू ज़ीरो देन ए फोर ज़ीरो, वैन ए फोर ज़ीरो ए फाइव विल ऑल्सो भी इक्वल टू ज़ीरो एंड फर्दर कोफिशियंट्स ए सिक्स ए सेवन ऑल विल बिकम इक्वल टू ज़ीरो। नाउ वी पुट ऑल दीज वैल्यूज ऑफ कोफिशियंट्स इन इक्वेशन टू, जिसे हमने पीछे इक्वेशन वन का सॉल्यूशन अज्यूम किया था वो इक्वेशन टू थी। उसमें आप ये सारे कोफिशियंट्स की वैल्यू रखेंगे तो आपको मिलेगा y इक्वल टू ए नॉट प्लस ए वन एक्स प्लस ए नॉट अपॉन टू एक्स स्क्वायर एंड फर्दर ऑल ज़ीरो। सो फाइनली y इक्वल टू ए नॉट इंटू वन प्लस एक्स स्क्वायर बाय टू प्लस ए वन एक्स। दिस इज द रिक्वायर्ड जनरल सॉल्यूशन ऑफ अवर डिफरेंशियल इक्वेशन नंबर वन। हेयर वन पॉइंट वी हैव टू नोट दैट since it is a second order differential equation, so its general solution will contain only two arbitrary constant, not more than two. So if there is any coefficient except a naught and a one, first you have to change them in the terms of a naught and a one. Okay, so finally the solution is obtained here, and now these are two practice problems. First problem is an important one. It is also called as Legendre's equation. Thank you.